लेकिन मोदी ने ऐसा किया है कि आपके पैसे बच रहे हैं। कभी याद करना मुझे भी। जी हाँ दोस्तों, आपके ग्रुप में ऐसा कौन सा दोस्त है जो अभी भी पैसे देकर रिचार्ज करवाता है? क्या मतलब आप भी करवाते हो? तो क्यों करवाते हो? आपको बिना मतलब के पैसे खर्च करने का शौक है क्या? अगर आप इस रील को लाइक करके कमेंट में अपनी सिम कंपनी बताते हो और फिर गूगल में सर्च करें बिहारी ज्ञान। अब इस लिंक पर क्लिक करके वेबसाइट ओपन करें। अब यहाँ सर्च करें फ्री रिचार्ज। अब यहाँ पोस्ट आ जाएगा, उस पर क्लिक करके थोड़ा नीचे स्क्रॉल करें। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर और सिम की कंपनी सिलेक्ट करके रिचार्ज प्लान को सिलेक्ट कर सबमिट पर क्लिक करें। आपके पास हाथों हाथ मैसेज आएगा कि आपका रिचार्ज सफलतापूर्वक हो गया है। अगर आपको फेक लग रहा है तो पैसे खर्च करते रहो, मैं कुछ नहीं कर सकता।